मॉर्निंग वेलकम बैक टू माई न्यूअर लोग आए हो सब लोग ठीक हो गए गुड मॉर्निंग जय श्री कृष्णा उसी के साथ सुबह के बज चुके हैं साढ़े दस और आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं तो भाई कल के खजूर आग के वीडियो में काफ़ी सारे लोगों की बहुत अच्छी अच्छी कॉमेंट आई है तो उससे पहले हम थैंक यू बोल देते हैं और चलिए उसी के साथ सभी को मिलते हैं रोहित भाई तो सुबह से चले गए और कल भी जैसे मैंने बोला था कि भाई जियो का वाई फाय हमारा आज भी बंद हो गया था तो कल मैंने कितनी मेहनत करके वीडियो अपलोड करा था और बड़ा भी था तो मैंने मोबाइल से नेटवर्क से किया था तो अभी नहीं देखा है तो जाके देख लो और चलिए इधर देख लीजिए सोनल दोपहर का खाना बनाने का स्टार्ट कर दिया है क्योंकि थोड़ा सा लेट हो चुका है ना आज है साढ़ा हाँ तो गुड मॉर्निंग जय श्री कृष्णा तो देख लीजिए भाई इधर सुबह में बटेखा की सब्जी बनने वाली है तो तो रिंगना चोड़ा की सब्जी बनेगी और उसके साथ रोटी बनेगी और क्या बनेगा दाल भात सलाद वो तो, तो कैसे कभी खाया नहीं है कैसा बनता है देखते हैं। पहली बार तो चलो भाई इधर दोपहर की खाने की तैयारी चल रही है और मैं आपको कच्चे टमाटे दिखा देता हूँ तो देख लीजिए भाई ये है कच्चे टमाटे इसका बनाएंगे सलाद तो चलिए मम्मी भी आज भी जो सारे मूंगफली के दाने निकाले थे ना वो आज भर रहे हैं तो मण सिंह मम्मी गुड मॉर्निंग जय श्री कृष्णा कितनी सिंह लेके आए थे हम आ, थी। तो एक मान सिंह में से इतने दाने निकले है हाँ एक, एक पूरा तगारा होएगा तो ये कितने साल चलेगा अभी एक साल भी चलेगा के कम हो जाएगा और मांडवी का मांडवी पाक बनाया था ना वो बहुत अच्छा बना था अभी वापस से बनाने का है खाने में भी बहुत अच्छा है हेल्थ के लिए भी अच्छा लगा मुझे आ, तो देख लीजिए इतने सारे दाने निकाले और गुड मॉर्निंग जय श्री कृष्णा तो आज पूरे दिन क्या काम करने का है बस मोटा थोड़ा तो चलिए भाई ये था मम्मी का पूरा शेड्यूल आज का और इधर देख लीजिए हमारा मंदिर काफी दिनों से नहीं दिखाया है तो आपको दिखा देते है काना जी मस्त से बैठे हुए है और ये हमारा पूरा मंदिर भाई जब भी मेरा सुबह का ब्रेकफास्ट बाकी है तो देख लीजिए एक सफरजन खाएंगे और शाम को सोनल बोल रही है क्या बनाने का है रगड़ा पेटीज बनाते हैं तो देखते हैं टाइम के हिसाब से क्या होता है देख लीजिए इधर वाणे लिए हैं और ये तो दूध है रगड़ा पेटिस में वो आलू की टिक्की आती है वो बनाने की होती है गरम पानी में तो भाई शाम का वीडियो में रगड़ा पेटिस बनाने का प्लान है तो एंड तक देखना किस तरह से हम बनाते हैं और कैसी बनाएंगे वो भी आपको दिखाएंगे तो अभी फिलहाल तो सुबह का ब्रेकफास्ट बाकी है मेरा वो करूंगा फिर ऑफिस पे जाऊंगा फिर दोपहर के खाने के टाइम पे आएंगे तब सभी से मिले जी गाइस दोपहर के बज चुके हैं एक और लंच करने के लिए आए हैं तो देख लीजिए भाई लंच में बनाया हुआ है टमाटर का सलाद कच्चे टमाटर का और इधर सलाद या वारेला वा सलाद है इधर रींगण और सोरे की सब्जी है और सब लोग खाने के लिए बैठ चुके हैं तो रात को रगड़ा पैटिस बनाने का है न? क्या आह तो सबको चलेगा तो चलो अभी खा लेते हैं बच चुके शाम के पांच और आ चुके घर पे तो जैसा कि हमने दोपहर को बनाया था क्या बनाने का है रगड़ा पेटीज बनाने का है तो रगड़ा पेटीज बनाने के लिए सभी सामान आ गया है तो सबसे पहले क्या करने का है सबसे पहले गरम पानी में અને એને અત્યારે મે બાફા મૂકેવા થોડું મીઠું થોડી કેવા ફેળ દસ નાખી રાળ રાળા બફાઈ જાય ચાલીની રેવા દેવા બધું ચલીયા ગાઈસ વટાણા બનને લગાયા ઓર રોહિત ભાઈ કો પીને કી ચા તો ઉસકે લિયે ચા બનાવીએંગે ઓર હા અભી ઠંડની કી શરૂઆત હો ગઈ હે બહુ થી અભી 5 બજે અભી ગાડી પે આતે હે તો ઠંડી લગ રહી હે તો વાસ તો રગડા પેટીસ ઠંડ મે ખાને કા મજા આયેગા થોડા સા ટીખા બી ખા લો ચટ ચટણી બનાના હા ચટણી છે છે બનાવી દેન ટીખું ખાવે ચટણી હા વેસા કરેંગે तो भाई बन रहा है अभी रगड़ा पेटिस तो धीरे धीरे बताएंगे कि किस तरह से हम बनाते हैं और आप किस तरह से बनाओगे तो हमको कमेंट में करना अभी दानन के दाड़े और सब कुछ डाल के बनाने वाले हैं मुमरा लेके आए कि लेने जाने का है अभी मुमरा की थैली तो रगड़ा पेटिस में मुमरा नहीं होता है

हाँ तो, तो भाई मुमरा पड़े है हमारे घर पे हाँ तो वो डाल के हम थोड़ा सा वो खाएंगे जिसको वो खाना है टिक्की खानी है वो टिक्की खाएंगे तो चलिए उसकी प्रोसेस करो चालू तब तक हम पीले थे घर गाइस बज चुके शाम के साढ़े क्या रगड़ा रगड़ा पेटिस बनाने का चालू कर दिया है तो देख लीजिए ये हमने क्या लिए थे बटाना वटाना लिए थे बटाना। अभी उसको इस तरह से आपको पहले पीस लेना है इधर तो अदकसरे कसरे अध कसरे आपको पीसने का है खाटी ग्रेवी थे और इधर देख लीजिए तेल तेल ले लिया है तो क्या करने का है इसके बाद जो से, तो इस तरह से आपको थोड़ा थोड़ा आशा सा वटाना पीस लेना है तब तक ये सोनल वटाणा पीसती है तब तक, तक आपको दूसरा मैं दिखा देता हूँ कि हमने क्या क्या लिया है ये रगड़ा पेड़ बना रगड़ा पेटिस बनाने के लिए तो देख लीजिए इससे पहले खट्टी आमली का पानी और लीली चटनी जिसको तिखी जो करनी पसंद हो उसे लीली चटनी डालने का और मस्त से अंगूर अंगूर नहीं बोलते इसको क्या बोलते दायडम को हिंदी में क्या दाएड़ें बोलते हैं वो तो दायडम ही बोलते हैं अंगूर तो द्राक्ष को बोलते हैं हिंदी में मुझे नहीं, नहीं पता है भाई दायडम को क्या बोलते हैं आपको बताओ तो कमेंट करो और इधर ले लीजिए मर्च और अभी सारे मसाले सब कुछ रेडी हो चुका है अभी क्या करने का तो रगड़े के वगैरह करने के लिए हिंग डाल दिया है ये पूरा जीरा डाल दिया है अब थोड़ी घड़ी गरमला ली तो इसको थोड़ा देर पकने देने का है मैंने પછી આ મીઠો લીમડો હતો તો ઉસકે ઉપર લીમડો ચલાવો આગેકી પ્રોસેસ શું છે એવો बता दीजिए આ મરિયાળી પણ નખાય એટલે વળી મરિયાળી કે રાધરમાં નથી તો આપણે નહી નાખવી તો વરિયાળી થઈ ગઈ છે ને તો આ તો બી ગ્રેવી જારી છે અંદર દેખ लीजिएगा भाई अब इसका वगर करने में आएगा अच्छे से धीरे-धीरे सारे વટાણે જા રહે ફ્રાય હોને કે ફ્રાય તો નહી બોલ سکتے ऐसे दाल जैसे વગર کرتے इस तरह से करने की है फिर आगे क्या प्रोसेस है वो बता दीजिए बहुत साणक से रगड़ा पेड़ा खाने का मन क्यों हो गया पेटीस खाने का मन क्यों हो गया एमा ये हो तो दाडे माता और जीनी सेव ने गुड हाजर्म आतो એટલે કીધો રગડા પેટીસ ને રગડા પેટીસ ના રેસિપી દે થી પણ નથી હા કે આ એવાલી રેસિપી અમને બતાયે બી ની ઓર હમ ભી આઈ થિંક કાફી ટાઈમ સે પહેલી બારી બનાતે બના રહે ઓકે સાદી પહેલી બારી બનાતે ઓકે ના સાદી પછી આ પહેલી વાર હા સાદી કે બાદ હમ પહેલી વાર બના રહે તો કેસી બનતી હે ઓ દેખેંગે ક્યુકી ઘર પેતે ખાતે થા નહી ખાતે રગડા પેડ ખાતે તો આજ બોલા પેટીસ બના બોલિસ બના દી શેવડા પડા હો તો દોન હો પેડ ઓ પેટીસ ઓર ઉિફરન્સ આતા આપતા કોમેન્ટ કરો હમે તો એ ડિફરન્સ લગતા નહીં હે હે તો બધું એમ જાય આપડે બટેકા ની ટિકી હે આજે મેં પણ આપણે મુંમરા મુંમરા એટલે ફેર કહેવાય ને આને આલુ ટિકી તો મુજો એના મુંમરા વાલા જ્યાદા પસંદ આતા હે ટિકી કરકે ટિકી ابھی બનાને કા બાકી હે ટિકી જ બટેકા બફાઈ ગયા છે હવે ની કરી પેલો ઓર મમ્મી ગટર નાકુ મમ્મી ક્યસે શાક લેવા તો મમ્મી અભી અભી માર્કેટ ગઈ હે તો વો ક્યા લેકે આતે હે વો ભી દેખેંગે તો તો આજ લેટ હો જાયેગા ના બનાને મે ઈ તો મારે બનાવની છે પણ ઈ તો હું પે બનાનેલા તો ટિકી જ રહી છે ટિકી નમ તો બાય રગડા તો હોચુકાય અમારો ઓલમોસ્ટ રેડી ઇસકે બાદ ટિકી નથી ખટ્ટા મીઠા બનેગ આંબલી કા પાણી ફિર ભી લેમન ડાલ આંબલી નું પાણી નથી ખજૂર બહુ અચ્છા અચ્છા આરા ખજુર ખાને કા ખજુર કે બહુ કાફી સારા ફાયદે હે तो खाने का और बढ़िया रहने का तो अभी क्या करने का है? हम्म और मिठो नाखूश अलग तो नमक तो आपने आपको जैसा पसंद हो अपने स्वाद अनुसार ही डाल सकते हो अने गुड़ गुड़ जाएगा गुड़ तो भाई मीठा मीठा गुड़ जा रहा है तो गुड़ डाल देते हैं और बस ऐसा सब कुछ है अभी थोड़े देर इसको पकने देनेगे फिर आपको दिखाएंगे कि टिकी भी हम किस तरह से बना हो चुका है रेडी देख लीजिए और इधर बटे का हो चुके बॉइल और इधर देख लीजिए हमारी बहन आगे ऑफिस का, का कपड़ा पहना है शिमला मनाली का तो वो तो श्याला कहा से ऐसे कौन पे पहनते ऐसा बोल रहा था मैं हा बाहर के प्रदेश में ऐसा सब कुछ पहनते है हाँ हमने हरिद्वार से लिया था और देख लीजिए अभी हमारा रगड़ा हो चुका है रेडी अब क्या करने का है तो तो मम्मी लेके आएंगे तब डालेंगे तब तक अभी इस तरफ से बनाने का है अभी क्या करने का है तो अभी बटेगा की साल निकालेंगे फिर उसकी टिकी बनाएंगे इसको हम उतर लेते नीचे रख देते साल निकल चुकी है और अभी बटेगा को आप आपको इस तरह से चूंद लेना लेना है, है नहीं पेस्ट लेना, तो लेना है इस तरह पीस से पीस लेना नहीं तो हाँ मिक्सर में पीस लेना बोलते, बोलते हैं तो ऐसे आपको क्रश कर लेना है फिर इसका हम बनाएंगे क्या बनाएंगे टिक्की बनाएंगे और उसको फ्राई करेंगे वो बनाने के लिए बटे का तो सुंदा हो चुका है रेडी और अभी इसमें क्या क्या डालने का है वो बता दीजिए चलिए मिठू तो नमक जा रहा है वो अपने स्वाद अनुसार डालने का है तो हाँ हाँ तो हमारे हिसाब से डालेंगे और हलदर राति तो, तो हो जाएगी फ्राई के रा हो जाएगी ना हाँ तो थोड़ी सी हमर तो हाँ थोड़ी सी हम हलदर डालेंगे उसपे थोड़ा सा लेमन गरम मसाला और उसपे थोड़ा सा लेमन खट्टी मीठी होगा हाँ चाट मसाला और जी जीरू, जीरू तो थोड़ा सा जीरू जीरू सब भी में जाता है। जीरा, कोई जीरा, भी चीज बनाएंगे उसमें ऐसा है तो उस पे जाएगी आलू और मिर्ची का पेस्ट तो अभी इससे अच्छे से मिक्स करना पड़ेगा कि कुछ डालने का है अभी नहीं, थोड़ी का थोड़ी तो, तो, तो थोड़ा सा काश्मीरी मिर्च कलर पकड़ाने के लिए और अभी डाल देने के दाने आह थोड़ा कुछ अंदर ही ना किधम नहीं तो भाई कोठमी जा रही है इसके अंदर तो देख लीजिए हमारे यहाँ दाना को कोठमी भी बिल बोलते हैं आपके वहाँ क्या क्या बोलते हो कमेंट करके बताना तो ये हमारा हो चुका है टिक्की बनाने का मावा रेडी तो भी इसको हम टिक्की बनाएंगे फिर आपको दिखाएंगे अब इसके बाद इसको फ्राई करने की प्रोसेस आएंगी वो सब दिखाएंगे तो वीडियो के एंड तक बने रहना और चैनल में नहीं है वो तो सब्सक्राइब कर देना नहीं किया है तो पहले कर दो और लाइक करके शेयर कर दो और कमेंट करना कि भाई आपको रगड़ा पे और रगड़ा पेटिस की रेसिपी कैसी लगी और नेक्स्ट रेसिपी कौन सी देखनी है और हमारे वीडियो में सबसे ज़्यादा आपको क्या क्या पसंद आ रहा है वो सब कुछ कॉमेंट बॉक्स में लिखना और ऐसे हमको सपोर्ट करने देना तब तक हमारा जो टिक्की बनाने का काम है, है। जब टिक्की रख दी है गैस पे गर्म होने के लिए फ्राई होने के लिए इसमें से थोड़ा सा तेल डाल दिया है अभी इसको फ्राई करेंगे दोनों साइड अच्छे से तो जब तक फ्राई होती है ना तब तक देख लीजिए मम्मी आ चुके हैं मार्केट से तो क्या लेके आए वो मम्मी मार्केट से तो लस्सन आ चुका है लस्सन का भाव भी ज्यादा होगा ना पास दस रुपए की पांच कले तो किलो का कितना है किलो किलो तो देख लीजिए अभी विंटर में लसन की मांग बहुत ज्यादा रहती है क्यूँकी भजिया का सब कुछ प्रोग्राम रहता है और लाल मिर्च आगे है लाल मिर्चे की पट्टी खाने की मजा कुछ अलग है तो अभी मम्मी पूरा अपना ठेला बिक रहे है तब तक देख लीजिए जब ठीक हो चुकी है रेडी ऐसा मेरे को लग रहा है कि नहीं हुई है तो भाई टिक्की अभी रेडी नहीं होती टिक्की हो चुके है रेडी देख लीजिए इस तरह से हमारी टिक्की हो चुके है फ्राई अभी भी थोड़ी बाकी है और इधर सब लोग टिक्की बनाने में लगे हुए है तो टिक्की हो चुके है सारा सामान रेडी हो चुका है टमाटा और कांदा सब कुछ काट लिया है अभी सब लोग एक साथ खाने के लिए बैठ जाएंगे जब सारी टिक्की बन जाएगी तब आपको इसका दिखाएंगे कि रिव्यू सब लोगों को कैसा लग रहा है कैसी इसके ऊपर टिक्की चटनी जाएगी फिर इसके ऊपर मीठी चटनी डाल दी है और अभी उसके ऊपर डालेंगे क्या सेव चटनी तो आ गई दोनों दी दी। तो सेव डाल रहे हैं और ऑनियन तो टमाटर टमा दाना दायडम ने हिंदी माँ कह कई तन खबर से किसी को नहीं पता होगा तो भाई दाड़म के दाने के ऊपर जाएगा रगड़ा और इसमें आपको मुमरा सवानू जो भी डालना है वो डाल डाल सकते हैं और अपने हिसाब से रगड़ा ले सकते हो ये है मेरी प्लेट रेडी हो चुकी है और पापा ने मुमरा डाल के खाया है तो खाखरा भी चलता है नहीं डाल खाखरा में तो चेंजेस रहता है तो चलो अभी गर्मा गर्म मैं भी खा ले हूँ क्योंकि विंटर है तो ठंडी हो जाएगी तो इस वीडियो का एंड इधर ही कर देते आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा हुआ अच्छा लगा है तो लाइक करके शेयर कर, कर दीजिए कमेंट करके सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले कर दीजिए कल मिलेंगे आठ बजे कुछ नए कंटेंट के साथ तब तक तो के वीडियो एंजॉय करो थैंक यू फॉर वॉचिंग वंदे मातरम बाय